Hello everyone. So today we are going to look at the working and functioning of nephron in just 5 minutes. So without wasting any of our time, let's get started with the working and the structure of nephrons. So first of all, what does a nephron looks like? So a nephron looks like cluster of tubules. There are many tubules you can see. So first of all, there is a cluster of blood vessels over here which you can see, and this is known as glomerulus. Isko hum bolte hain glomerulus. Iske niche ek capsule in which the glomerulus is actually fitted. That is known as the Bowman's capsule. And Bowman's capsule is further connected with tubules. Now these, what are these tubules? These tubules are through which the basically the reabsorption takes place. आगे हम उसके बारे में पढ़ेंगे. Now, see, first of all, tubule जो होती है, that is further divided into three parts. First is the PCT. इस region को हम PCT बोलते हैं, proximal convoluted tubule. ये region को हम loop of Henle, फिर Henle's loop बोलते हैं. And this region is known as DCT, distal convoluted convoluted tubule. Okay, so now, and there are two diatoles also, the efferent diatole and the afferent diatole. Afferent diatole will bring the blood, and efferent diatole will carry it. It carries the pure blood. Okay, so now let's get to the making of diagram of nephron. So wait, please. Yeah. So let's practice it. First of all, we will make a glomerulus over here. But first of all, we need to make afferent diatole, and then here is the glomerulus. This is the efferent diatole which will further carry. Okay, and this region is known as the loop of Henle. You can directly make it like this, or you can make folds in the PCT and DCT, and here is the collecting duct which actually collects the urine. Okay, what you can do is you can make PCT like this, and then loop of Henle, and then DCT. Okay, this can be done. Okay, so ये होता है हमारा nephron. ऐसे हमें इसे बनाना होता है. जो हमारी ये है afferent diatole है, उसको हम फर्दर ऐसे कैरी कर सकते हैं एंड यहाँ से बाहर निकाल देते हैं. ओके, सो नाउ थ्री स्टेप्स इन विच प्योरिफिकेशन टेक्स प्लेस. अब हम वर्किंग पे आ गए हैं. द फर्स्ट स्टेप इन विच द प्योरिफिकेशन टेक प्लेस, या फर्स्ट स्टेप इज, वेट, लेट मी चूज अनदर कलर पेन. द फर्स्ट वन इज अल्ट्रा फिल्ट्रेशन. Second is selectively reabsorption. And third one is collection and collecting duct. Collection. Okay, so first of all, ultrafiltration. Now, ultrafiltration कहाँ होता है? Ultrafiltration होता है हमारा glomerulus में. जो glomerulus है ये अंदर, इस ग्लोमेरुलस के अंदर क्या होता है, एफरेंट आयोटोल जो होती है वो ब्लड लाती है, इम्प्योर ब्लड लाती है, एंड देन वो ब्लड को प्योरीफाई करके आगे भेज दिया जाता है. प्योरीफाई करके इन द सेंस, जो ब्लड है उसमें से टॉक्सिक सब्सटेंस अपने अंदर ले लिए जाते हैं, ग्लोमेरुलस अपने अंदर ले लेता है एंड और सबको एफरेंट आयोटोल के थ्रू बाहर भेज देता है. नाउ जो टॉक्सिक सब्सटेंसेस हैं, जो फिल्ट्रेट जिसे हम बोलेंगे इस कंडीशन में, उसको आगे भेज दिया जाता है बोमन्स कैप्सूल में, और बोमन्स कैप्सूल जो होता है उसे आगे भेज देता है ट्यूब्यूल के पास. रीअब्सॉर्प्शन होता है हमारा ट्यूब्यूल में, पीसीटी लूप ऑफ हेनले, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल यानी डीसीटी में होता है. अलग अलग चीजें, अलग अलग पार्ट्स, अलग अलग थिंग्स एब्जॉर्ब करती हैं.
जो लूप ऑफ हेनले होता है वो भी फर्दर दो डिवाइड पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, जो अपर लिम्ब होती है और जो लोअर लिम्ब होती है, असेंडिंग लिम्ब एंड डिसेंडिंग लिम्ब, सॉरी। ओके, एंड इसमें सिलेक्टिवली डीएब्जॉर्प्शन होता है ऐसे सब्सटेंसेस का जो हम फर्दर यूज कर सकते हैं, हमारी बॉडी कर सकती है उन्हें यूज, जैसे वाटर, अमीनो एसिड, ग्लूकोज एक्सेट्रा। एंड फर्दर मोर लास्ट स्टेप इज द कलेक्शन इन कलेक्टिंग डक्ट, जो ट्यूब्यूल के एंड पे एक कलेक्टिंग डक्ट होता है, जो एक कलेक्टिंग डक्ट ही बहुत सारे नेफ्रोन के साथ जुड़ा हुआ होता है, जैसे ये दिखा दिया। एंड यहाँ से कलेक्ट होके फर्दर जो ब्लड है, जो अब हम इसे ब्लड नहीं बोलते हैं, इसे यूरिन बोला जाता है, यूरिन, जिसमें 95% वाटर है एंड 5% यूरिक एसिड है। एंड एक व्हाट इज द नेम ऑफ द थिंग येलो, व्हाट इज द नेम ऑफ द थिंग विच प्रोवाइड्स येलो कलर टू द यूरिन, उसका नाम कुछ होता है, दैट यू टेल मी इन द कमेंट सेक्शन, एंड दैट इज इट फॉर टुडे। विच पार्ट हेल्प्स इन रीअब्सॉर्प्शन, दैट इज योर होमवर्क विच यू हैव टू टेल। मोर ओवर, कौन सा पार्ट पर्टिकुलरली कौन सी चीज रीअब्सॉर्ब करता है ये भी बता देना, एंड प्लीज योर रिक्वेस्ट टू डू ऑल दीज थिंग्स, दैट्स इट, थैंक यू।